आज आपको मैं बताने वाला हूँ कि इस तरह का जो पलड़ होता है ओरेंट वगैरह में आता है, तो इसमें बुश हम किस तरह से चेंज कर सकते हैं वो आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों हमको इस पत्ती को किस तरह से निकालना है, हमको एक की किनार तोड़ लेनी है इसकी। तो हम किस तरह से तोड़ेंगे, तोड़ लेते हैं एक बार। इस तरह से तोड़ने के बाद हमको यहाँ से स्क्रू ड्राइवर से इसको ऊपर ले लेना है। तो इसको इस तरह से ऊपर उठा लेना है, पत्ती को निकाल लेना है। निकल चुका है। अब हम सेंट किस तरह से करेंगे इसमें वो आपको मैं बता देता हूँ। तो इसको निकाल लेना है। तो दोस्तों हमने बुश इसमें लगा लिया है। अब इस पर हम पत्ती लगाएंगे। पत्ती इस तरह से लगाना है और फिर इसको बैठाना है। तो अब बैठाने के लिए हमको एक मिनी डाई चाहिए। तो इस तरह का ये डाई है, ये बना हुआ। तो इस पर हमको रखना है इस तरह से रखने के बाद हाइड्रोलिक से हम दाब देंगे, तो दाब से ये नीचे की ओर चला जाएगा। तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा किस तरह से दाब हमको देंगे।